कैसे कैसे गाइस, कैसे गाइस, मेरे को विश्वास नहीं हो रहा। मोंटी बाबा गेमिंग और वो भी फ्री फायर। गाइस गाइस सॉरी गाइस, पहले तो मैं बता दूं गाइस, मैं इतने दिनों से फ्री फायर नहीं खेला था, उसके लिए सॉरी गाइस। चलो आज मैं आपके लिए वीडियो बनाता हूँ, बट लेकिन मैं रेगुलरली फ्री फायर खेला था। आप मेरे हाथ में देख सकते हो गाइस, न्यू M1887 की स्किन और ये बीस्टॉन। गाइस की मेरे पास सारी स्किन है। एक तो ये तो मेरे को उसी में से मिली थी। इसकी बाकी स्किन दिखा देता हूँ। ये सिंपल वाली, ये लेवल अप वाली, ये आग वाली और ये आइस वाली। गाइस मेरे पास सारी स्किनें हैं। और मैं कौन सी लगाई थी, ये वाली। और गाइस इसका एक सबसे अच्छा इमोट जो मेरे को लगा वो है गाइस किसी बंदे को चिढ़ाने के लिए। तो ये देखो, टक टक टक। गाइस सबसे ओपी लगा ये मेरे को। वापस देखते हैं। गाइस देखो, अब ये जो मेरी M1887 है और ये बीस्टन, इसके बालों को देखो, ऐसा लग रहा है ना कि मैं इसको आग लगा रहा हूँ इससे। सो गाइस चलो, अब टाइम पास बहुत हो गया है, मैं आपको बता देता हूँ मैं क्या करने वाला हूँ। पहले मैं आपको ना, मतलब जब जितने भी अभी तक इवेंट्स अपडेट्स आए हैं, मैं उसके बारे में आपको बताने जा रहा हूँ। तो गाइस सबसे पहली चीज़, जो ये यहाँ पे ये बना हुआ है ना, इधर पंच सा, इस पे जाओ और इधर रोज के मिशन होते हैं, आपको ये मिशन करने होंगे। और ये जो इधर बैज होते हैं इधर से, अरे ये क्या होगा, अभी नहीं खेलना भाई। ये बैजेज है, इसे कलेक्ट करके एक पंच मार सकते हो तो आपको रिवॉर्ड मिलेंगे। अब रिवॉर्ड्स क्या है, अगर ये लेवल 3 का चेस्ट मिला तो आपको ये ओपी सा बैकपैक मिल सकता है गाइस। मेरे को बहुत ही खतरनाक लगा ये। और 2 में ये एफ्तर मिलेगा, 1 में ये बैनर मिलेगा गाइस, ठीक है। और ये अलग ही चीज़ है, कमिंग ऑन 23 1 स्टेमिना हैज़ अ गिफ्ट फॉर यू गाइस। ये हमें शायद फ्री में मिलेगा ये लूट बॉक्स गाइस। ये लूट बॉक्स हमें फ्री में मिलेगा, अंडे वाला 1 पंच मैन का सर। और ये बहुत अच्छी बात है। और एक और चीज़, एक ट्रैक करके है, हाँ ये वाला गाइस। इसमें हमें देखो, इधर भी कुछ मिशन होते हैं, बस हमें इन्हें कलेक्ट करना है पहले। और आप देख रहे होंगे मेरे राइट साइड में सबसे ऊपर कुछ पासेज होंगे 13, और ये पता नहीं क्या है, कुछ भी है वो 2 है। हमें इसे एक्सप्लोर करना है और ये ऐसी चीज़ें मिलती रहेगी, और ये 3 मिलेंगे, ठीक है। पहले मैं पूरा एक्सप्लोर कर लेता हूँ अच्छे से, फिर मैं आपको बताऊंगा क्या है ये भी हो गया कंफर्म। 12 मिले, वाह। अब रिडीम स्टोर पे जाना है और हमें ना गाइस ये लेनी है टी शर्ट, 70 की टी शर्ट जो भी लिखा ही है, ठीक है। अब और क्या गाइस, बाकी और कुछ नहीं। हमने एक चीज़ रिडीम करी है, पता नहीं क्या था, रैंडम, अच्छा लूट क्रेट, ये हमने करी थी बस। और गाइस यही है, रिटर्न करते हैं यहाँ से। और गाइस इसमें बरमुडा रिमास्टर्ड, पता नहीं वो बरमुडा रिमास्टर्ड जो सारी इन्फॉर्मेशन है उसका, रेनोवेशंस, क्विज, क्या है क्विज में, शेयर, अरे गाइस ये ऐसे कुछ लिख गया। और इधर वीडियो, ये बाद में हम नहीं देखेंगे, ये हमने निकाल चुके हैं हम। और गाइस आपको पता होगा तो लक रॉयल में इधर एक ये नई P90 आई है गाइस। इसके एट्रीब्यूट्स बता देता हूँ मैं आपको। ये जो फर्स्ट वाली है, इसके एट्रीब्यूट है डबल डैमेज और सिंगल रेट ऑफ फायर। इसके है डबल पेनिट्रेशन, डैमेज और रिलोड स्पीड। गाइस ये वाली भी अच्छी है, क्योंकि पेनिट्रेशन गाइस, आर्मर पेनिट्रेशन आपको होता क्या मैं बता देता हूँ। इससे सामने वाले बंदे को आप मारोगे तो उसका आर्मर जल्दी टूटेगा, या फिर हमारा आर्मर रिपेयर होता रहेगा, ऐसे ही कुछ है गाइस। इसकी रेंज है और एक्यूरेसी गाइस ये बहुत ही अच्छी लग रही है। और ये भी डबल रेंज है और एक्यूरेसी है, कलर में है बस। और ये इसका ब्लूप्रिंट। तो अब यहाँ से, अरे टाइम ट्रैवलर भी चल रहा है ना, टाइम ट्रैवलर वाला। इसमें लास्ट वाला कोई कस्टम मैं ले सकता हूँ क्या रिडीम करने में? नहीं है मेरे पास, मेरे को ये चाहिए। चलो कोई बात नहीं गाइस, मैंने इसकी ट्राई करी बट ये मेरे को नहीं मिल रहा। चलो इसे भूल जाते हैं, फिस्ट को। गाइस वैसे मेरे को ये बहुत अच्छा लगता है, जो पहले भी फिस्ट की स्किन आई थी मेरे को वो चाहिए थी गाइस, बट मैं नहीं ले पाया। चलो कोई बात नहीं, अब मैं देखता हूँ अब क्या खेलूँ गाइस। क्लैश स्क्वाड रैंक खेलते हैं, छोटी सी गेम। चलिए शुरू करते हैं। गाइस जैसी गेम स्टार्ट हो गई, चलो मैं बोलने वाला था गेम स्टार्ट होगी, मैं कट करके दिखाऊंगा जैसे ही बोला गेम स्टार्ट। तो गाइस अभी देखते हैं।
यहाँ पे हम गन लेंगे G18 और गाइस आगे की वीडियो आपको दिखाने से पहले मेरे को छोटी सी रिक्वेस्ट है गाइस, वीडियो बनाना तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर सेट कर देना गाइस, ताकि आपको मेरी ऐसी वीडियो की नोटिफिकेशन आती रहे। और गाइस मैं एक बात बता दूं, अभी से मतलब कल से ना जो एडवांस सर्वर है उसकी ना रजिस्ट्रेशन चालू कर दिया, तुम्हारे भाई ने उसमें रजिस्टर कर दिया 21 को, वो 1 या 2 बजे के आसपास वो खुल जाएगा। अगर मेरा वो वाला खुल गया एडवांस सर्वर, तो गाइस मैं उसी टाइम लाइव आ जाऊंगा और वीडियोस भी आएगी गाइस। वो बच गया मेरा, कोरोना वायरस करा दिया उसने। लक इन 200 मेडी दे ब्रो। गाइस मेडी मारते हैं और देखते हैं फिर गाइस। और मैं आपको बता दूं, ये जो हमारी डेट है वो भी 26 की गाइस, वो है 3 से 6 फरवरी के आसपास। और गाइस अगर आप अभी गोल्ड, और गाइस इसका प्रेडिक्शन आप अभी भी लगा सकते हो कि आप अपने ना अरे चलो कोई बात नहीं, आप ना लक रॉयल में जाओ और उसमें आप सर्च करो, मतलब लक रॉयल में ना गोल्ड रॉयल का जब बंडल ख़त्म होने वाला होगा उसके एक दिन या फिर उसी दिन पे वो एक अपडेट आता है, ओबी अपडेट, ठीक है। तो गाइस तो इसका प्रेडिक्शन में जा रहा है कि अभी जो क्या हो रहा है, प्रेडिक्शन में आ रहा है कि 3 से 6 तारीख के बीच में एडवांस सर्वर आएगा। अगर गाइस वो खुल गया मुझसे तो मेरी वीडियोस और लाइव स्ट्रीम चालू रहेगी आपके लिए गाइस, सारी इन्फॉर्मेशन दूंगा। और गाइस अगर हो सका तो मैं एक गिव अवे भी रखूँगा नॉर्मल वाली में, क्योंकि एडवांस सर्वर, चलो एडवांस सर्कल का कर दूंगा मैं, ठीक है। M4 ले लिया गाइस। अरे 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 मेरा मुंह से निकल गई गाइस, देखते हैं कैसे आ रहा है। बंदी थॉमसन वाली क्यों गया मैं क्यों गया। और गाइस ये मेरे साथ वाले बंदे भी ऐसे ही है भाई, गजब बंदे हैं। वाह चलो गाइस देखते हैं राउंड में क्या होगा, मैं अभी कट कर दूंगा गाइस। अभी आ रहे हैं ये बंदा रुका हुआ क्यों है, ये बंदा नॉक पड़ा हुआ है, ये बंदा रुका हुआ है गाइस, क्या करे गाइस, कतई स्कैम जिंदगी चल रही है गाइस। और गाइस मैं 26 को लाइव आऊंगा, ऑन रिपब्लिक डे को। अरे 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 भाई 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 बंदे मैडी मार रहे हैं, इनके रोबोट जंप कर रहे हैं। बंदा आएगा, थोड़ा आगे जाओ, ड्रम से कवर लो। अब तो ऐसे ऊपर से कूदना होगा उसे। गलत गलत, बढ़िया बढ़िया बढ़िया। मैंने मेडिलेट शुरू करी थी, चलो कोई बात नहीं। पप्पी बोलते निखिल भाई, निखिल थे क्या विनर। चलो और गाइस मैं जलवा तो नहीं दिखा पा रहा, चलो अभी तो मैं ये लूँगा। अरे और की स्किन गाइस ये मैंने फ्री में निकाली थी आज तक, जो मैंने मतलब
जो लक रॉयल में जितनी भी चीज़ें आती हैं ना, आज तक मैंने एक भी डायमंड नहीं घुसाया उसमें लक रॉयल में, फेडेड व्हील के अलावा। गाइस मैं फेडेड व्हील में डायमंड्स डालता हूँ, उसकी वजह से मेरे को ईवो स्कार और ईवो एके मिली है। ईवो यूएमपी तो फ्री में मिली थी और गाइस उसका इतना यूज़ भी नहीं है, मेरे को इतनी अच्छी नहीं लगी वो, तो इसलिए मैं यूएमपी को यूज़ नहीं करता इतना। अरे अरे बंदे बंदे बंदे, गाइस मोकोपी हेड बोलते, हेड बोलते। हाँ गाइज अब मैं लूँगा अपनी M18। गाइज ये देखिए कतई ओपी लग रही है। हम इसका इमोट करेंगे। गाइज ये बंदों को चिढ़ाने के लिए बहुत काम का है। बीस्टॉन बोलते हैं। गाइस अब ज़्यादा वीडियो लंबी ना हो इसलिए, अरे अरे नहीं कट नहीं करना, मैं मजाक कर रहा अरे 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 कैसे गाइस। बट लेकिन ये जो M18 है इसमें ना मतलब हेड तो ऑटोमेटिकली पकड़ रहा है गाइस। ये जो एक वर्ड है ऑटोमेटिकली, गाइस इसका मैं एक आपको जोक सुनाऊं। गाइस मतलब चलो दो बंदे थे, एक बंदा न्यूज़पेपर पढ़ रहा था, एक बंदे ने दूसरे बंदे से पूछा भाई ऑटोमेटिकली का मतलब क्या होता है। तो जो अखबार पढ़ रहा था उसने बोला अगर एक लड़का गंजा होता है तो उसे क्या बोलते हैं। दूसरे ने बोला टकला, और अगर कोई लड़की तो उसने बोला टकली, और बोला अगर वही लड़की ऑटो में जा रही है तो उसे क्या बोलेंगे, ऑटो में टकली। गाइस अगर आपको जोक अच्छा लगा वीडियो को लाइक करना, चैनल को भी सब्सक्राइब कर ही देना गाइस, और घंटी बजाओ। एक चैलेंज है आप सबको, घंटी बजाओ गाइस चैनल पे, मतलब जब आप मेरी वीडियो देख रहे हो उसके ना नीचे होगा सब्सक्राइब का बटन, उसे दबाना, फिर एक बेल आएगा, वो घंटी बजाओ गाइस। जितने लोगों ने बजाई उसे आलोक फ्री, बस मेरे को कमेंट में UID दे देना। कैसा लगा मेरा मजाक? तो गाइस इस फिल्टर के लिए लाइक करना गाइस। अरे मेरे सारे बंदे ही मर गए फिल्टर लगाने के चक्कर में। दोस्तों की कुर्बानी गाइस फॉर यू। चलो जाते हैं। अरे सॉरी भाई, इतना क्यों भड़क रहे भाई, गोली निकल गई गन से, क्या करूं, नीचे जाना पड़ेगा आई थिंक। अरे गाइस इन्होंने ठेल दी गाइस, ठेल दी। अब हम बताएंगे गाइस इन्हें। डबल वेक्टर लेंगे, और गाइस इससे अगर आप कोई चीज़ पे मारते हो तो गाइस एक्सप्लोजन होता है, जैसे मैं मार के दिखाता हूँ। गाइस आपने देखा होगा वो धुएं के चक्कर में गाइस मैं एकदम से मर गया। एडिटिंग नूब बोलते गाइस। चलो कोई बात नहीं, 1 स्टार गया, कोई बात नहीं है। अच्छा हाँ ठीक है कोई बात नहीं गाइस, अच्छा नहीं खेल पाए उसके लिए सॉरी गाइस। वैसे हम सब एक ही जगह मरे थे ऐसा क्यों, चलो कोई बात नहीं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना, चैनल सब्सक्राइब करना, बेल नोटिफिकेशन को ऑल पे सेट कर देना, और गाइस अपना टाइम देने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। सो बाय बाय गाइस।